नमस्कार मित्रों, कैसे हो। बहुत ही बढ़िया टॉपिक पर हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं। वो है कि आप जब उंगलियां मोड़ते हो, सीधे करते हो, पैर मोड़ते हो, सीधा करते हो, तो वो सांधे आपके जॉइंट्स में से कट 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 आवाज़ आती है। तो आवाज़ वो क्यों आती है, कैसे आती है? तो उसके मुख्य तीन कारण हैं। फर्स्ट के हमारे जॉइंट्स में एक साइनोवियल फ्लूइड रहता है। साइनोवियल फ्लूइड में एयर के बबल्स आ जाते हैं। तो जब आप मुड़ते हो, सीधा करते हो, तब वो एयर बबल्स फूटते हैं और उसकी वजह से आवाज़ होती है। जनरली इस प्रकार के एयर बबल्स से अपने शरीर को कुछ तकलीफ होती नहीं है। दूसरा कारण ये है कि आपका जो लिगामेंट है, स्नायु है, वो आपकी आर्टिकुलर सरफेस मींस बॉन्स के साथ वो रब होता है और उसकी वजह से आवाज़ निकलती है। तो वो ऐसी चीज़ आगे जाके आपको तकलीफ दे सकती है। और तीसरा कारण ये है कि जब आपके दो बॉन्ड्स के बीच में एक गद्दी होती है, वो गद्दी पूरी वियर एंड टियर की वजह से घिस जाती है, तब दो बॉन्ड्स क्या होती है, दो हड्डियां एक दूसरे से टकराती है और टकराने के कारण अंदर से आवाज़ आता है, क्रैपिटेशंस आता है कट कट करके। तो उसमें क्या होता है कि आगे जाके आपको वो सांधे का घसारा लग सकता है और ऐसे क्रैपिटेशंस से आगे जाके आपको तकलीफ हो सकती है। तो उसमें एक ही उपाय है कि आप उसको कसरत करें, मेंटेन करें, खूब पानी पिया करें। आभार।